गलती से भी कभी एरोप्लेन में थर्मोमीटर मत ले जाना। और थर्मोमीटर एयरप्लेन में अलाउ नहीं है। पर थर्मोमीटर एक फर्स्ट एड किट का पार्ट है जो बुखार को मेजर करने में काम आता है। इसको प्लेन में इसीलिए अलाउ नहीं है, इसमें एक बहुत खतरनाक लिक्विड है जिसका नाम मर्क्यूरी, हिंदी में उसे बोलते हैं पारा। अगर गलती से थर्मोमीटर गिर गया एरोप्लेन में, गिर के टूट गया और उससे अगर एक बूंद मर्क्यूरी अगर बाहर आ जाता है, प्लेन काफी ज्यादा हायर टेम्परेचर पे रहता है और बना हुआ रहता है उसका बॉडी एल्युमिनियम से। 5 से 10 मिनट के अंदर मर्क्यूरी और एल्युमिनियम रिएक्शन करेगा जिसके कारण एक होल क्रिएट हो जाएगा। तो प्लेन को काफी ज्यादा नुकसान हो सकता है उस चीज से। थर्मोमीटर तो आप कैरी कर सकते हो, बट अभी का फिलहाल जो इंफ्रारेड थर्मोमीटर है ये आप प्लेन में ले जा सकते हो, ये अलाउ है।